हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द फार्म्स के लेट्स स्टार्ट लर्निंग। तो आज है हमारे पास एलिग्राम। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं एलिग्राम में कौन कौन से सॉल्ट होते हैं। तो इसमें मोंटेलुकास्ट एंड फ्लेक्सोफेक्सरिन, ये दो सॉल्ट होते हैं। अब इनकी एमजी की बात करते हैं। जो मोंटेलुकास्ट है वो है 10 mg में और फ्लेक्सोफेक्सरिन है वो है 120 mg में। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये क्या इंप्रूव करते हैं, क्या सिम्टम्स जो होते हैं उसको इंप्रूव करते हैं। तो ये ट्रीटमेंट ऑफ एलर्जिक सिम्टम्स इसमें यूज़ होते हैं। और अगर हम एलर्जिक सिम्टम्स की बात करें तो वो क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि रनिंग नोज, स्टफी नोज, स्नीजिंग, वाटरी आइज, ये सब कुछ सिम्टम्स होते हैं जो ये प्रिवेंट करते हैं। तो मोंटेलुकास्ट और अब हम फ्लेक्सोफेक्सरिन के बारे में थोड़ा देखेंगे कि इसकी एमजी क्या है, जो हमने देख ली 10 और 120 mg में आते हैं। उसके बाद इसके यूज़ देखेंगे और फिर कॉमन साइड इफेक्ट। तो जो मोंटेलुकास्ट है ये एक ल्यूकोट्रिप्सिन एंटागोनिस्ट है। ये ब्लॉक करता है केमिकल मैसेंजर ल्यूकोट्रिप्सिन, जो कि रिड्यूस करता है इन्फ्लामेशन, और इन्फ्लामेशन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द स्वेलिंग। तो अगर किसी पर्सन को स्वेलिंग है तो उसमें हम मोंटेलुकास्ट दे सकते हैं, लेकिन हमें हमेशा जो भी कोई भी ड्रग लेना चाहिए तो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से लेना चाहिए। उसके बाद जो फ्लेक्सोफेक्सरिन है ये ब्लॉक करता है अदर केमिकल मैसेंजर विच इज़ नोन एज हिस्टामिन, और हिस्टामिन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द रनिंग नोज, वाटरी आइज एंड स्नीजिंग। तो अगर किसी को रनिंग नोज है तो उसमें हम फ्लेक्सोफेक्सरिन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, लेकिन कभी भी कोई भी मेडिसिन लो तो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से लो। अब कुछ लोगों को पता नहीं होता कि इसको कैसे लेते हैं। कुछ लोग इसे सुबह ले लेते हैं, कुछ शाम को लेते हैं, कुछ रात को लेते हैं। तो हमें हमेशा ही कोई भी मेडिसिन लेनी होती है तो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से और OD BD HS के हिसाब से लेनी होती है। OD मीन्स वंस इन अ डे, BD मीन्स ट्वाइस इन अ डे, HS मीन्स नाइट में। तो इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं जो हर मेडिसिन के होते हैं, जैसे नोजिया, डायरिया, वॉमिटिंग, डिजीनेस, हेडेक, स्किन रैश। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट है। तो ये एक थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है मोंटेलुकास्ट फ्लेक्सोफेक्सरिन, जो कि ब्रांड नेम में आती है एलिग्राम के नाम से। तो अब एलिग्राम ले रहे हो तो उसमें आपको पता होना चाहिए दो सोल्ट है। कई बार आप जब बाय करने जाते हो तो एलिग्राम की जगह वो आपको मोंटेलुकास्ट और फ्लेक्सोफेक्सरिन अलग अलग देता है। अगर आपको ऐसा है तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, वो दोनों ही जो है बस आपको एमजी देखनी है कि किस एमजी में है। मोंटेर एफएक्स में ये 10 और 120 mg में। तो ये थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है एलिग्राम के बारे में। ये एलिग्राम है, अगर आप देख सकते हो तो मोंटेलुकास्ट टैबलेट, फ्लेक्सोफेक्सरिन, हाइड्रोक्लोराइड एंड, मतलब ये फ्लेक्सोफेक्सरिन एंड मोंटेलुकास्ट है। ये जो है मोंटेर एफएक्स के नाम से भी आती है। अब हम जब इसको ओपन करते हैं तो कुछ ऐसी हमारे पास टैबलेट की फॉर्म में आती है। इसमें लिखा है ऊपर फ्लेक्सोफेक्सरिन हाइड्रोक्लोराइड एंड मोंटेलुकास्ट टैबलेट। उसके बाद इसका ब्रांड नेम लिखा है, MRP लिखी है, मैन्युफैक्चरिंग डेट, एक्सपायरी डेट। हमेशा मेडिसिन को लेते हुए आपको उसकी एक्सपायरी डेट जरूर देखनी है। ये कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन होती है जो कि आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि ये आपको कोई बताने नहीं आएगा कि आपको एक्सपायरी डेट की मेडिसिन लेनी है या नहीं लेनी है। आपको खुद पता होना चाहिए कि हमें कभी भी एक्सपायरी डेट से, अगर किसी मेडिसिन की एक्सपायरी डेट जो है जा चुकी है, वो एक्सपायर हो चुकी है, तो हमें उस मेडिसिन को किसी भी तरह से नहीं लेना। कई बार स्ट्रिप जो होती है ये ओपन होती है, तो इसमें कंटामिनेशन, अगर आपने कोई फार्मेसी की बुक पढ़ो उसमें प्रिजर्वेशन को सिखाते हैं, तो इस चीज़ में आपको ये जरूर देखना है कि बैक्टीरियल ग्रोथ ना हो या ये ओपन कहीं से ना हो। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और इसमें लिखा होता है आपको ये किस प्लेस पे रखनी है, किस टेम्परेचर से किस टेम्परेचर पे रखनी है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी और दिस वीडियो। थैंक यू एवरीवन।